तो सपोर्ट कहाँ बीच में लगानी है? बीच में? हाँ सपोर्ट बीच में लगा, नीचे आ जाएगा थोड़ा ऊपर चला जाएगा। हाँ तो ऐसे हो जाएगा, वही तो बता रहा हूँ। अगर बीच में सपोर्ट लगा ये जो है ये यहाँ पे आ जाएगा, ये ऐसे आ जाएगा, ये अंदर तो ये अंदर घुस जाएंगे। हाँ वो अंदर घुस जाएंगे जब ये, तो मैं क्या करूँगा ऊपर से तार खींच कर दो लोहे तार वो वहाँ बांध दो पीछे। हाँ फंस जाएगा ना, तो आगे भी